हम सब ने कभी ना कभी खराटों का शोर सुना है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये शोर कहाँ से आता है? आखिर ये खराटे क्यों आते हैं? जब हम सही तरह से सांस लेते हैं तो हवा हमारे नाक, तालू और गले से होकर फेफड़ों तक सीधी और आराम से पहुंचती है। लेकिन खराटे तब आते हैं जब सोते वक्त हमारे गले के पट्टे बहुत ज्यादा रिलैक्स होकर ढीले पड़ जाएं। जुबान और तालू सांस के रास्ते में रुकावट बन जाते हैं। जब हवा उस तंग रास्ते से गुजरती है तो वो इन ढीले पट्टों को जोर से वाइब्रेट करती है। यही वाइब्रेशन खराटों का वो शोर पैदा करती है जो हमें सुनाई देता है। खराटे हमारे गले के पट्टों के बहुत ज्यादा आराम करने का नतीजा है। खराटों से बचने के लिए अपनी पोजीशन सही रखें और सुकून की नींद लें।